हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मौज़म और आप देख रहे हो मेरा चैनल भावलपुर बजीज फोन। तो भाई ये हैं हमारे बजीज पैरोट, ठीक है जी। जो कि इनकी तादाद हो जाएगी हमारे पास कम से कम 300 से ऊपर ये हमारे बजीज पैरोट हैं। और ये कलर देखें आप हमारे पास माशाल्लाह कैसे हैं। अच्छा जी, तो अब ब्रीडिंग का सीज़न शुरू होने वाला है और हमने इनको ब्रीडिंग पे लगाना है। तो इनके लिए हमने मच्छियों का भी आर्डर दिया है। तो दुआ करें कि हमारी मच्छियाँ जल्दी बन के आ जाएँ। 1 हफ़्ता या 5-7 दिन लगेंगे मच्छियाँ बनने में, फिर हम इनको ब्रीडिंग पे लगाएंगे आपकी दुआ से, ठीक है जी। तो ये बड़े ही उतावले हुए पड़े हैं इस टाइम ब्रीडिंग के लिए। ये अंडे नीचे उतार रहे हैं और ये अच्छी बात नहीं है क्योंकि इनकी एनर्जी ज़ाय हो रही है और हमारा भी नुकसान हो रहा है। मैं तो मच्छियाँ लगाने वाला था, लेकिन इंडिया के एक भाई हैं, उन्होंने मशवरा दिया है कि भाई आप अभी मच्छियाँ ना लगाओ, कुछ दिन रुक जाएं, क्योंकि वो ह्यूमिडिटी होता है, पता ह्यूमिडिटी होती है, उसका थोड़ा सा मसला है। तो अभी आप ना लगाओ कुछ दिन के लिए, जहाँ इतने दिन सब्र कर दिया है कुछ दिन और भी कर लें। तो मैंने कहा ठीक है जी, फिर इसलिए अभी हम मच्छियाँ नहीं लगा रहे हैं। तो हमने कहा कि कुछ दिन वेट कर लेते हैं, वेट करके इंशाल्लाह फिर लगाएंगे मच्छियाँ, फिर आपको दिखाएंगे हमारे पास जो बजरी तोते हैं और इनकी ब्रीडिंग का पूरा सिस्टम दिखाएंगे। और ये भी दिखाएंगे कि हम इनको क्या क्या डालते हैं और इनको क्या क्या मतलब ब्रीडिंग के मौसम में देनी चाहिए। तो